किसान भाइयों, एक डेयरी फार्म शुरू करने से पहले आपको कौन कौन सी बातें ध्यान रखनी चाहिए, चाहे वो एचएफ का हो या गिर का डेयरी फार्म हो। इस वीडियो को अंत तक देखते रहना, क्योंकि ये वीडियो अगर आपने पूरी देख ली तो आपको कभी भी नुकसान नहीं होगा डेयरी फार्मिंग में। पहले आपको नमस्कार। नमस्ते सर। सर, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा कि क्या क्या सावधानी रखनी चाहिए हमें, या फिर क्या क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए एचएफ गाय का डेयरी फार्म शुरू करने से पहले। सबसे पहले तो अपना मैनेजमेंट सबसे बेटर होना चाहिए कि अपना एनिमल कब बीमार हो रहा है, कब क्या हो रहा है, उसके बारे में अपने को पूरी डिटेल होनी चाहिए। और एचएफ गायों में लगभग समथिंग टेम्परेचर बहुत हाई रहता है। इनको ठंड में दिक्कत नहीं आती है जितनी गर्मी में दिक्कत आती है। गर्मी में काफ़ी प्रॉब्लम्स आती है गायों में, तो अपने को वहीं उसका ध्यान रखना चाहिए। एटमॉस्फेयर थोड़ा सा उस टाइप से देना चाहिए जहाँ इनको ज़्यादा गर्मी ना लगे। और एचएफ गाय वैसे देखने में और रखने में काफ़ी टफ भी है और इजी वे भी है। इजी वे मैनेजमेंट से होगी और टफ है नॉन मैनेजमेंट से। मैनेजमेंट अगर सही है, अगर मिनरल मिक्सचर और ये कंटिन्यू चल रहा है एनिमल को, एनिमल अपना फिट है तो वैसे ही बीमार नहीं होगा वो। अगर एनिमल वीक है तो ऑलरेडी उसको बीमार होना है। कोई सा भी एनिमल हो, देसी हो या एचएफ हो, तो एचएफ है। और एचएफ में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है मस्टाइटिस की। थनेला, जिसको थनेला बोलते हैं। उसे मस्टाइटिस में वो फर्स्ट ट्रीटमेंट होता है जो एट ए टाइम पता चल जाए। फर्स्ट मिल्किंग या सेकंड मिल्किंग में अगर पता चल जाता है, उसका ट्रीटमेंट हैंड टू हैंड हो गया तो वो कवर हो जाता है। अगर लॉन्ग टाइम तक हो गया तो उसका कवर भी नहीं होता, फाइब्रोसिस हो जाता है और काफ़ी प्रॉब्लम आती है उसमें। सर, बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि एचएफ गायें बाकी गायों से ज़्यादा बीमार रहती है, मतलब उनका जो वो उनकी जो शक्ति रहती है, जो ह्यूमिनिटी, हाँ, उसको ख़त्म करने की शक्ति बहुत कम रहती है इसमें। ह्यूमिनिटी फिट रहने पे है। एनिमल अगर ज़्यादा दूध दे रहा है तो उसको फीडिंग भी उस तरीके से चाहिए। अपन दूध ज़्यादा ले रहे हैं और फीडिंग कम कर रहे हैं तो एनिमल वीक तो होगा ही होगा, उसके कारण बीमार होता है। जैसे अपने देसी गाय की बात करते हैं, वो 4-5 लीटर से ज़्यादा दूध नहीं देती और फीडिंग समथिंग उसकी भी वही रहती है और एचएफ गाय की भी वही रहती है। अपन उन दोनों को कंपैरिजन करेंगे तो काफ़ी डिफरेंस है। ये दूध ज़्यादा देगी तो इसकी फीडिंग भी उस तरीके से करनी पड़ेगी, मिनरल्स एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, तो इससे बीमार नहीं होगी। वैसे देसी गाय भी बीमार होती है और एचएफ भी बीमार होती है, पर ये दूध ज़्यादा दे रही है तो उसको फीडिंग भी उस तरीके से प्रॉपर करनी पड़ेगी जिसके कारण वो बीमार नहीं होगी। सर, इनका दूध कौन सा रहता है सर? इनका दूध भी बेस्ट रहता है, जैसे कि A1 A2 रहता है, पर इनों में भी A2 रहता है दूध। अपने यहाँ भी 1-2 एनिमल है जिसका A2 दूध है, और गायों में भी A1 रहता है, देसी गायों में भी। ऐसा वो नहीं है कि सारी गायों में A1 रहता है, A2 रहता है, लगभग सेम दूध। लोग बोलते हैं कि जो A1 दूध रहता है वो सेहत के लिए हानिकारक होता है। मैं तो छोटा से बड़ा ऐसे ही इसी दूध से पीता हुआ, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं लगा कि मैं किसी चीज़ से बीमार लगता हूँ। और यहाँ तक कोई प्रॉब्लम मैंने तो देखी नहीं है। ये सिर्फ कहने की बात है कि इसका दूध ऐसा है, ये है, पर मैं प्रैक्टिकल सामने खड़ा हूँ। मैंने छोटे से इन्हीं गायों का दूध पीता आया हूँ, और अभी फॉर्म चालू की उसके पहले भी 2-3 एचएफ गाय थी अपने पास, तो स्टार्टिंग से उन्हीं का दूध पीते आने, तो मुझे तो कोई नहीं लगता कुछ प्रॉब्लम है या कुछ ऐसा कुछ नहीं। सर, जो शुरुआत में एचएफ गाय का डेयरी फार्म शुरू करना चाहते हैं वो किस तरह करें? वो स्टार्टिंग में अगर लाएँ तो सबसे पहले तो लूज हाउसिंग फॉर्म में रखें, एनिमल को खुला रखें, जिसमें उनकी भी मेहनत कम हो और एनिमल भी खुश रहे। और कम से कम 4-5 एनिमल लाएं, ज़्यादा एक साथ एनिमल भी नहीं लाए। और एनिमल सिलेक्ट, अच्छे एनिमल सिलेक्ट करें जो लगभग 12-15 लीटर दें तो फॉर्म रन कर सकता है, नहीं तो 5-6 लीटर वाला एनिमल फॉर्म रन नहीं करवा सकता है। सर, यहाँ पर मैं थोड़ी सी बात करूँगा प्रॉफिट की। सर, यहाँ पर प्रॉफिट इनकी मिल्क से ही होता है या फिर और कुछ भी रहता है इसमें? अगर आप दूध इसका डायरेक्ट डेयरी टू डेयरी देते हैं या डोर टू डोर देते हैं होम, जो आपका दूध 40 रुपये लीटर समथिंग चल जाता है, 40 या 50 रुपये समथिंग, तो वो दूध से आप अर्न कर सकते हैं। अगर आप प्लांट पे देते हैं 20 रुपये, 40 रुपये या 30 रुपये, सॉरी 40 रुपये नहीं, 35 रुपये समथिंग, तो उसमें ओनली खर्चा निकलता है, बाकी उसमें अर्न दूध से नहीं मिलता। आप दूध ही से लेना चाहते हैं तो डोर टू डोर दीजिए, तो 50 रुपये 60 रुपये लीटर अगर दूध जाता है तो आप दूध से भी कमा सकते हैं। सर, इनके दूध में फैट कितना आता है सर? वो तो फीडिंग के ऊपर है, अपन किस तरीके का फीडिंग कर रहे हैं। अपने यहाँ जितने भी एनिमल है 4.5 से 4 तक का फैट आ रहा है, और अपना CLR जो रहता है
वो लगभग 29 CLR आ रहा है और SNF 8, 7, 8, 9 के समथिंग SNF आ रहा है इसका। सर इसमें एचएफ गायों को अगर रखते हैं तो यहाँ पर इनकी जो भोजन जो खान पान रहता है फीडिंग रहता है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है सर, तो उसको किस तरह मैनेज किया जाए? इनका फीडिंग है, इनको डिस्टर्ब ना किया जाए बार बार, जैसे सुबह मॉर्निंग में अच्छा फीड अच्छे से कर दिया जाए और नाइट में कर दिया जाए तो ठीक है। उसके अलावा सर दिन भर इनको क्या देते हैं खाने में? नहीं, जैसे कि लूज हाउसिंग में देख रहे हैं तो सबकी सब खुली है, तो जो शाम तक रखा रहता है, जितना भी रखा रहता है, तो जितना इनका मन करता है उतना खा लेती है, फिर शाम को वापस पूरा हट जाता है और नया हो जाता है। ठीक है सर। तो किसान भाइयों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर से करना और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करके पास वाली घंटी जरूर से दबाना। मैं मिलता हूँ हमारी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।